फूडीज़, वेलकम टू कुक विद दीपिका। अक्सर खाना बनाते समय कभी कभी ऐसा होता है कि चाहकर भी यह उतना टेस्टी नहीं बन पाता जितना आप चाहते हैं। लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगी जिससे आपके पराठे, खीर, दाल आदि बेहद स्वादिष्ट और परफेक्ट बन सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला टिप है आलू के पराठों के लिए। सर्दियों के मौसम में पराठे बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। आलू के पराठे को स्वादिष्ट बनाने के लिए स्टफिंग या फिर भरावन में थोड़ी सी कसूरी मेथी और मैगी मसाला मिला लें। इससे पराठे स्वादिष्ट और लजीज बनेंगे। केक का रंग अगर आपको अच्छा चाहिए तो केक तो हर पार्टी या ओकेजन की शान ही होती है। इससे खाना सभी पसंद ही करते हैं। अगर आप घर पर ही केक तैयार कर रहे हैं तो इसका रंग अच्छा आए, इसके लिए 1 चम्मच चीनी को पानी में उबाल लें। चीनी के भूरे होने तक इसे पका लें। इसे केक के बैटर में मिला दें। इससे बहुत ही बेहतरीन केक का कलर आ जाता है और केक भी बहुत अच्छी आपकी बनेगी। दाल प्रोटीन का अच्छा सोर्स है। कुछ लोग इसे खाते हैं, कुछ लोग इसे बोरिंग मानकर छोड़ देते हैं। दाल को उबालते समय 1 चुटकी हल्दी और 4 से 6 बूंद बादाम के तेल की डाल दें। इससे दाल बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसे खाने से पेट में गैस या एसिडिटी भी नहीं होगी। अक्सर चावल बनाते समय कभी चावल में पानी ज़्यादा हो जाता है तो कभी कम। इसलिए चावल को बनाते समय 1 चम्मच तेल और कुछ बूंदे नींबू के रस की डाल दें। इससे चावल खिला खिला बनेगा। घर घर में कई बार नूडल्स बनाते समय आपस में चिपके रहते हैं। अगर आप भी चाहते हैं रेस्टोरेंट की तरह नूडल्स बनाना तो उबालने के बाद छलनी से छान लें और फिर फ्रिज के ठंडे पानी से धो लें। इससे नूडल्स खिले खिले रहेंगे। उबालने के बाद इसमें कुछ बूंदे तेल की भी मिला सकते हैं, या आप चाहें तो जो पानी आप उबाल रहे हैं उसी में आप थोड़ा सा नमक और तेल मिला सकते हैं। इससे आपके नूडल्स नहीं चिपकेंगे। पनीर को ताज़ा रखने के लिए एक बर्तन में पनीर को रख दें और बर्तन को पानी से पूरा भर दें। 2 से 4 घंटों के अंतराल में इसका पानी बदलते रहें ताकि पनीर ताज़ा बना रहेगा। आपने देखा होगा जब भी आप डेयरी में पनीर लेने जाते हैं तो आपको बहुत सारा उसमें पानी भरा मिलता है। उसकी वजह यही है क्योंकि वो पनीर को फ्रेश रखना चाहते हैं। चावल की खीर बनाते समय जब चावल पक जाएं तब 1 चुटकी नमक डाल दें। इससे चीनी भी कम लगती है और खीर का स्वाद और बढ़ जाता है। इसमें 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर मिला लें। इससे खीर को ज़्यादा गाढ़ा किया जा सकता है। आपको दूध भी कम लगेगा इसमें। कढ़ी तो कई तरह से बनाई जाती है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इसे बनाते समय दही फट जाता है। इसके लिए कढ़ी के मिक्सर को कढ़ी का जो भी मिक्सचर होता है उसको कढ़ाई या फिर भगोने में डालने के बाद उबाल आने तक लगातार उसको चलाते रहें और उबाल आने के बाद ही नमक डालें। इससे दही भी नहीं फटेगा और कढ़ी आसानी से बन जाएगी। सर्दियों के मौसम में पकौड़ी और चाय का कॉम्बिनेशन सबको पसंद आता है। पकौड़ियों को स्वादिष्ट बनाने के लिए इसके मिश्रण में 2 चम्मच दूध मिला लें। ध्यान रहे कि मिश्रण में दूध मिलाने के बाद ही नमक मिलाएं ताकि पकौड़ियाँ कुरकुरी बने। तो फ्रेंड्स, यही थे कुछ टिप्स जो आपको हलवाई या कोई भी शेफ़ नहीं बताएगा, लेकिन ये बहुत ही सीक्रेट और बहुत यूज़फुल टिप्स हैं। आपको आई होप ये कुछ टिप्स अच्छे लगे होंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए फ्रेंड्स। आई रियली नीड अ सपोर्ट। हम और भी अच्छी अच्छी टिप्स लेके आपके सामने नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।